My screen is visible to people now. The laptop from this particular chapter will be this is for interaction with one of the questions. Not certain questions, or you can say specific questions are from this multiplexing. Sometimes short notes on the types of this multiplexing is asked. So I will make you this question. So in today's topic, in today's lecture, we are going to cover or we are going to see the topic that is multiplexing. And different types of multiplexing, basically what is multiplexing. And I think we have done some of the part in computer networks also regarding multiplexing. So we'll be doing it quite briefly that what is multiplexing and how it is working and what are the different types of multiplexing, okay? And these different types of multiplexing, how it works basically. So basically we'll be learning around four types of multiplexing. You can consider it as a medium or average question, okay? Not so important, but not we can't ignore it, okay? Important concept in mobile communication. Okay. Actually, I forgot my... Just a second, okay? I'm bringing my... touchpad. Actually, we have few topics which are, you know, it requires some practice, or we can say some diagrammatic explanation. Otherwise, we can't even understand those topics. So, I need this XP pen, pen tablet, this one, the pen tablet will come. Jumbling ho jata hai. My daughter is asking that how many lectures you have still, because in morning I was having one lecture, so I sent them outside in hall. Okay, so first of all, we'll be starting with the introduction part, okay? It is taking much time to start, but kindly consider as so first of all, we'll be starting with okay, in today's session we're going to learn learn only this concept, that is multiplexing and its type, okay? And from next lecture we'll be doing the next one, okay? That is the next chapter. So we'll be starting with this slide, okay? So first of all, coming to the introduction part, that is multiplexing. So as I have written that multiplexing is only the is not only a fundamental mechanism in communication system, but you know, this you can just implement this concept in your daily life also. Okay, I will give you the example because I have very good example with me. So when I give the example, then you will easily understand. Okay, what we have done in computer network, first we'll recall that we have just you know, in brief we have understood what is multiplexing in computer network, but now we're going to understand it detailed explanation. So basically multiplexing, where you know we are having a single channel, okay, we can say a medium, okay. I will show you with the help of one diagram also, because diagram will help you out to understand for the same. I'll open the Google Jamboard. Google Jamboard
Jamboard. Checking account also. So I'll be using the same this same sheet. It's taking much time. Okay, multiplexing. Okay, so what we have seen in computer network is that if you are having a channel, okay, see, this is a channel from which your packets, your information, your signal, and your data is going from one place to another place. Okay, so maybe my one computer is situated at this location, and my another computer, which is the destination, is located at this situation, at this particular location. Okay, maybe this is possible that I have multiple computers or multiple people, multiple users are trying to communicate with different people, and they are sending the data through the same channel, through the same media. I'll call it as a channel also, because आगे चल के इसको मैं channel का word भी use कर सकता हूँ, इसको मैं medium भी use करता हूँ, ठीक है? So in at different places it is used differently. So this you can call it as a channel also, you can call it as a medium where from where my data is getting traveled. Okay. So for example, this is user number one, user number two, this is user number three also. Okay. They all are sending the data from this particular channel. Okay. So जब सब के सब through इसके करेंगे यहाँ से डेटा जा रहा है मेरा ये डेटा टू यूजर नंबर टू का जा रहा है यूजर नंबर थ्री का जा रहा है सो दे ऑल आर ट्रैवलिंग इन द सेम चैनल ओके सो व्हाट वी हैव टू डू अच्छा व्हाई दिस पर्टिकुलर सिचुएशन अराइजेस ये सब सारा कार्यक्रम हम लोग क्यों करते हैं जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंडिंग द बेसिक रीजन बिहाइंड द मल्टीप्लेक्सिंग ओके द मेन रीजन इज दैट व्हेन डिमांड्स बिकम हाई ओके फॉर द कम्युनिकेशन सी यहाँ पर पहले एक जमाना था कि खाली एक सेंडर था और एक रिसीवर था सो इट वॉज वेरी सिंपल फॉर ऑल ऑफ अस ओके बिकॉज यू नो कि इसकी वजह से कोई ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होता था बिकॉज एक ही है और रास्ता क्लियर है आराम से जाना नाउ यू कैन जस्ट सी कि भाई एक छोटा सा रोड है और रोड के ऊपर भी कितना ट्रैफिक होता है सो इन द सेम वे वी कैन अंडरस्टैंड कि हमारा जो मीडियम है फ्रॉम वहाँ पर अभी ट्रैफिक बढ़ गया है ओके ट्रैफिक कैसे बढ़ा है बिकॉज मल्टीपल users are exist now multiple users are now trying to communicate with other people okay so when multiple users are trying to use the same channel or same medium then what will happen their packets their traffic their data their information in the form of packet or through the signal hai so they will travel through the same medium okay ye kya hua basically cause of high demand जो हमारा चैनल है वो थोड़ा फ्लडेड हो गया तो इसको प्रॉपरली मैनेज करने के लिए देयर इज अ नीड ऑफ मल्टीप्लेक्सिंग ओके एंड नाउ वी आर हैविंग डिफरेंट टाइप्स ऑफ मल्टीप्लेक्सिंग ओके एंड दोस डिफरेंट टाइप्स ऑफ मल्टीप्लेक्सिंग आर नथिंग बट SDMA जिसको हम लोग बोलते हैं स्पेस डिविजन मल्टीपल एक्सेस नंबर टू आता है FDMA दैट इज frequency division multiple access number 3 is TDMA that is time division multiple access and the number 4 is CDMA that is code division multiple access okay so these four techniques are there which are given by the multiplexing in order to manage the traffic in order to maintain the traffic which is going through the common channel which is traveling through the common medium okay I hope you people are understanding okay if you are understanding then it is okay if you are not understanding please let me know okay I can explain it again okay so first of all we must understand that what is the reason behind multiplexing that I just explained you cause of the high demand multiple users multiple laptops we can say multiple users are
are trying to communicate, are trying to send the data signals from the same medium. So ek medium mein se itne sare packet ek saath mein niklenge to kya haal hoga. So we have to maintain in any sense, okay, we have to maintain those packets, those signals, okay. Agar maintain nahi karenge, then what will happen? There will be some, you know, distortion of the signal. There will be collapse hoga. और उसके अंदर से कुछ पैकेट ड्रॉप होंगे वापस से रीसेंड होंगे वापस से ट्रैफिक जमेगा. सो ये साइकिल आपका चलता रहेगा. सो वी हैव टू मैनेज दिस पार्टिकल. सो फॉर दैट रीजन वी हैव अ नीड ऑफ मल्टीप्लेक्सिंग. व्हाट मल्टीप्लेक्सिंग डज, मल्टीप्लेक्सिंग आई विल गिव एन एग्जांपल. नाउ मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस एग्जांपल क्लियरली. वी हैव सीन हाईवे. ओके, आपने हाईवे तो देखा होगा, ठीक है. तो हाईवे में बेसिकली क्या होता है, जो नेशनल हाईवेज होते हैं, तो बहुत सारे हाईवेज आपने देखा होगा, तो उसके अंदर लेन्स बहुत कम होती है, दो लेन्स, किसी भी सिंगल लेन. अगर आप थोड़ा सा नासिक वगैरह के आगे निकलोगे, थोड़ा सा अंदर, थोड़ा सा गांव साइड का एरिया जो हाईवेज होते हैं, तो दोज हाईवेज आर यू नो वेरी नैरो. ओके, दे आर नॉट हैविंग इवन टू लेन्स. ओके, दे आर सिंगल लेन. ओके, मतलब एक जस्ट ऐसा रोड होता है, मतलब एक ऐसा रोड होता है, एंड जो जाने वाली गाड़ी होती है वो अपना ऐसा जा रही है, ठीक है, और जो आने वाली गाड़ी होती है वो इस तरफ जो है तो इस तरफ ऐसे आ रही है, ठीक है. सो इवन उनके बीच में डिवाइडर भी नहीं होता है, कुछ हाईवे ऐसे होते हैं. सो वी आर नॉट कंसिडरिंग दोज हाईवे. ओके, तो हम लोग कौन सा हाईवे कंसिडर कर रहे हैं, यूर मुंबई पुणे एक्सप्रेस हाईवे. सो आपका जो मुंबई पुणे एक्सप्रेस हाईवे, तो वो ब्रॉड है एंड इट इज ऑल रिमेम्बर. तो मैं जो बात कर रहा हूँ आपको, तो इस हाईवे की बात कर रहा हूँ, वेयर वी आर हैविंग, और उसको बीच में डिवाइडर भी है, एंड वी आर हैविंग फॉर एग्जांपल रोड लेन आल्सो इन अ सिंगल साइड. ओके, तो चलो हम लोग यहाँ पे दो लेन कंसीडर करते हैं, ठीक है. तो ये दो लेन हमारी ऐसी होगी. ओके, मैं डबल लाइन के कहता हूँ, सो दैट यू विल अंडरस्टैंड कि ये साइड हमारी जाने वाली है, ये साइड हमारी आने वाली है, ठीक है. अच्छा, हाईवे को कैसे मेंटेन करते हैं, ओके. We have multiple lanes, okay. In one side highway, we have multiple lanes. So that the vehicles are going in this direction, for example. तो यह जा रही है, साथ साथ में यहाँ पे भी एक गाड़ी है, वो भी चल सकती है, ठीक है. अगर आपके पास में एक और लेन है, तो साथ में एक और गाड़ी है जो कि वो भी साथ में पैरेलल आपके चल सकती है, ठीक है. How these things are managing because of the high demand, because we have multiple vehicles right now over here. तो दीज मल्टीपल व्हीकल्स हैव बीन मैनेज्ड इन दिस वे कि इनको मल्टीपल लेन्स में चलने के लिए बोल दिया हम लोग. सो दे ऑल आर ट्रैवलिंग इन मल्टीपल लेन्स, ओके, इन द वेरियस इन द सेपरेट लेन्स. ओके, सो सब चल रही है, सबको सर्विस मिल रही है, सब हाईवे पे चल रही है, और किसी को कोई प्रॉब्लम भी नहीं हो रहा है, ठीक है. चलो, और हाई डिमांड आई हमारे पास में, तो वो हाउ वी कैन मैनेज. तो चलो भाई, जगह नहीं है अभी, और आगे लेन तो है नहीं, तो पीछे कोई गाड़ी आपके पीछे चल रही है, ओके. सो दिस थिंग कैन ऑल्सो बी मैनेज. यहाँ पर पीछे गाड़ी, इधर पीछे गाड़ी, ठीक है. एंड यूजुअली ऐसा होता है कि हाईवे के अंदर, हाईवे पर कुछ प्रोटोकॉल्स होते हैं. आई थिंक जो राइट साइड में होती है, तो वो LMVs होती है, लाइट मोटर व्हीकल, आई थिंक. इफ एनीवन नोस करेक्टली, देन प्लीज मतलब बताओ मुझे. और यहाँ पर आपकी HMVs होती है, हाई मोटर व्हीकल, सॉरी हैवी मोटर व्हीकल. यहाँ पर आपके बड़े बड़े ट्रक्स, डंपर वगैरह चलते हैं, बिकॉज वो एकदम स्लो चलते हैं. So they have to travel from the left most one. या फिर ये वाला भी लोग लेन लेते हैं. और जो लाइट मोटर व्हीकल्स होती है, लाइक कार्स एंड जीप्स एंड ऑल दैट, जो कि काफी फास्ट होती है, सो दे ट्रैवल इन दिस पर्टिकुलर वे. ओके, सो मैं जस्ट थोड़ा सा एक एनवायरमेंट बता रहा था आपको, सो दैट विल अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट ऑफ हाईवेज. ओके, नाउ विल गो थ्रू. अब मैं यहाँ पर क्या कहना चाहता हूँ, अब आप लोग थोड़ा अच्छे से समझेंगे, ठीक है. So multiplexing is not only a fundamental mechanism in communication system, but this is, you know, also in every day's life also. When you can understand the different types of multiplexing, CDMA, TDMA, FDMA, so ये आपको कुछ समझ में आ जाएगा कि ये तो हमारे daily life में भी हम लोग use करते हैं. मतलब हम लोग नहीं use करते, but they are being used by us. Okay, multiplexing describe how several users can share a medium. How several users can share a medium. This is the one medium, okay? So this is one medium. मतलब जाने का रास्ता है खाली, ठीक है? How several users can share a medium with minimum or no interference, okay?
सो एज यू कैन सी ओवर हियर, यहाँ पर कोई कोलिजन नहीं हो रहा है, कोई एक्सीडेंट नहीं हो रहा है, कोई कुछ प्रॉब्लम नहीं हो रहा है, ठीक है. सो दिस इज हाउ दे हैव बीन मैनेज. सो ये है हमारी हाईवे की प्लानिंग. ठीक है, सो इन द सेम वे मल्टीप्लेक्सिंग में भी कुछ इसी तरीके से हो रहा है. इन मल्टीप्लेक्सिंग यू नो वी हैव मल्टीपल यूजर्स, वी हैव सेवरल यूजर, ओके, एंड ऑल द यूजर्स आर ट्राइंग टू शेयर द सेम मीडियम. ओके, ऑल द यूजर्स आर ट्राइंग टू यूज मीडियम फॉर कम्युनिकेशन. सो दिस इज आवर टास्क, और दिस इज द कॉन्सेप्ट टास्क दैट के वी हैव टू मिनिमाइज द इंटरफेरेंस, और वी हैव टू मेक श्योर दैट के नो इंटरफेरेंस मस्ट अकर ओवर हियर. ओके, किसी का पैकेट लॉस ना हो, किसी का पैकेट ड्रॉप ना हो, तो वी हैव टू मेक श्योर इट. ओके, सो मल्टीप्लेक्सिंग वेयर मल्टीपल सिग्नल्स आर ट्राइंग टू यू नो ट्रैवल फ्रॉम द सेम मीडियम, मल्टीपल सिग्नल्स फ्रॉम मल्टीपल यूजर्स. If multiple signals are there, then they are coming from multiple users. So they are traveling in a medium which is shared for multiple people. Okay, जब shared है तो जाहिर बात है सब लोग उसको use करने वाले हैं. तो या तो उन लोग कैसे use करेंगे इसको, अलग अलग तरीके से use करते हैं. For example, जैसे कि एक simple है हमारे घर में bathroom है. So that bathroom कैसे होता है share? बाथरूम कोई एक जाएगा, उसके बाद में कोई दूसरा जाएगा, कोई तीसरा जाएगा, लाइक दैट. ओके, बिकॉज वी हैव अदर वे. ओके, लाइक अदर सर्विसेज, अदर रिसोर्सेज कैन ऑल्सो बी यूज्ड इन डिफरेंट वेज. ओके, सो मल्टीप्लेक्सिंग में मल्टीपल ओके सो वी हैव मल्टीपल यूजर्स फ्रॉम मल्टीपल You know, we have multiple signals from multiple users who are trying to share. But we have to make sure that there must be no interference or minimum interference. Okay, so that's all about the first slide, multiplexing. I gave you one example of highway with several lanes. Okay, where the vehicles are traveling in different lanes. Okay, with no या फिर किसी को थोड़ा सा टच भी नहीं होता, ठीक है, बिकॉज दे आर प्रॉपरली मैनेज्ड. ओके, वी हैव सेवरल, ओके, सो इन दिस वे दे हैव बीन मैनेज्ड. ओके, इफ द ट्रैफिक इज हाई देन व्हाट विल डन, एक व्हीकल के पीछे दूसरी, दूसरे के पीछे तीसरी, एंड दे विल गो सो. ओके, बट सम हाउ दीज व्हीकल्स आर बीइंग मैनेज्ड, ओके, प्रॉपरली, सो दैट के मल्टीप्लेक्सिंग वाला जो हमारा कॉन्सेप्ट है वो अचीव. ओके, मैनी यूजर्स, मैंने एग्जाम्पल को थोड़ा सा मैप करने की कोशिश किया हूँ, प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड इट. मैनी यूजर्स लाइक वी हैव अ कार ड्राइवर्स यूज द सेम मीडियम दैट इज द हाईवेज विद होपफुली नो इंटरफेरेंस दैट इज एक्सीडेंट. ओके, सो आई हैव मैप्ड इट विद, सो दिस इज पॉसिबल ड्यू टू द प्रोविजन ऑफ सेवरल लेन्स. यू नो वी हैव सेवरल लेन्स, मतलब अलग अलग स्पेस हमने प्रोवाइड किया है. ठीक है, एक स्पेस व्हीकल वन के लिए, दूसरा स्पेस व्हीकल टू के लिए, and third space vehicle third के लिए. So this is called space division. यानी हमने space को properly divide किया है. So that is the thing about your space division multiplexing. We'll be learning in the next topic. Okay. So in addition, different car uses the same medium. ठीक है, that is at the same lane. जैसे मैंने आपको भी example दिया. ये जो example, यहाँ जो example था, ये था आपका SDMA का. That is space division multiplexing. ये जो हमारा space था, that space was divided into first, second, and then third. First, second, third. So, three alag-alag space mein hum log ne divide kiya. So, we can call it as a SDMA, space division multiplexing, where space is divided into multiple section in order to provide the concept of multiplexing. Okay? And yahan jo concept hai, isko aap log TDM mein bol sakte ho. Theek hai? That is time division multiple axis, where time is divided. Matlab, for example, ye jo time hai aapka, T1 time. So at T1 time, your vehicle, for example, this is 1, this is 2, this is 3, this is 4, this is 5. So at time T1, your vehicle 3 is passing from the end to this particular point. Okay, 3 pass ho gai, 3 aagya ho gai. So at time 2, vehicle number 4 will pass. At time 3, vehicle number 5 will pass. Okay, so what we have done, we have managed it in such a way that at different times, the multiplexing is based on time now. Okay, so we have divided the time. So that ye time mein to use karega, ye time mein aap use karenge, ye time mein aap use karenge. Okay, so T1 mein vehicle number 3 ne use kiya. At time T2,
व्हीकल नंबर 4 ने यूज किया, एट टाइम T3 व्हीकल नंबर 5 ने यूज किया. सो दिस इज टाइम डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग. ओके, वैसे हमारा FDM है, दैट इज फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग. ओके, वेयर यू नो वी हैव अ कंप्लीट बैंड. ओके, जैसे फॉर एग्जांपल आपको मैं एक अलग से बताता हूँ, पहले आपको एक पूरा मैं क्लियर आइडिया अगर बता दूंगा, देन ओनली फिर आगे चल के हमारी सारी चीजें हमारे सिंपल. इन्हें मैं आगे कॉन्सेप्ट भी आपको अभी बता रहा हूँ. सो वी हैव दिस लेन. ओके, सो यू कैन कंसिडर इट एज अ फ्रिक्वेंसी, एक सिंगल फ्रिक्वेंसी. ठीक है, द कम्प्लीट फ्रिक्वेंसी हैज बीन गिवन टू द कम्प्लीट फ्रिक्वेंसी हैज बीन डिवाइडेड इनटू बैंड्स. ओके, आई विल कॉल इट एज अ बैंड. ठीक है, तो ये जो पूरी जो कम्प्लीट फ्रिक्वेंसी है इसको मैंने अलग अलग बैंड में डिवाइड कर दिया. ठीक है, लाइक बैंड 1, बैंड 2, बैंड 3 एंड बैंड 4. ठीक है, तो चलो इसको मैं थोड़ा सा ड्रॉ कर लेता हूँ. लाइनिंग सही नहीं आएंगी बट स्टिल मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, ट्राई टू अंडरस्टैंड. तो क्या किया मैंने, मैंने अपनी फ्रिक्वेंसी को, अपनी फ्रिक्वेंसी को मैंने मल्टीपल बैंड में डिवाइड कर लिया. ठीक है, तो ये हो गए हमारे बैंड 1, बैंड 2, बैंड 3, बैंड 4. ठीक है, सो नाउ अब इसका एक्चुअली एक ग्राफ बनता है. मैं आपको अभी जब डायग्राम बताऊंगा तब आपको समझ जाएंगे. यहाँ पर हम लोगों ने मल्टीप्लेक्सिंग को मैनेज कैसे किया है. We have divided the frequency into four bands. Okay, so that all users का जो सिग्नल है, दो सिग्नल विल यूज दैट पर्टिकुलर फ्रिक्वेंसी. फॉर एग्जाम्पल फ्रिक्वेंसी 1, फ्रिक्वेंसी 2, फ्रिक्वेंसी 3 एंड दिस इज फ्रिक्वेंसी 4. तो यहाँ पर जो हमारा यूजर 1 है, यूजर 1 को हम लोगों ने फ्रिक्वेंसी 1 अलॉट किया है. It is somehow related with your space division also. Space से related है, but space is a different characteristics. Space is a different parameter and frequency is a different parameter. थोड़ा सा लेकिन matching लगता है इनको, लेकिन match नहीं है, अलग है. Okay? We have user number 2, जो कि उसको हम लोगों ने frequency 2 पे डाल दी. अब बोलो यहाँ कोई chances है collision के? यहाँ collision के chances नहीं है, but still यहाँ पर हमको एक छोटा सा gap रखना पड़ता है. ठीक है, ऐसा हम लोग को छोटा सा गैप रखना पड़ता है दोनों फ्रिक्वेंसी में. आपको यहाँ पे करके बता रहा हूँ, ये आपका है, ये हम लोग को एक छोटा सा गैप रखना पड़ता है. इस गैप को हम लोग बोले हैं गार्ड बैंड. ठीक है, गार्ड बैंड इसको हम लोग बोलते हैं. ठीक है, समटाइम दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन इज आस्क्ड इन वाईवाई एग्जामिनेशन दैट व्हाट इज गार्ड बैंड. गार्ड बैंड बेसिकली इन FDMA दैट इज फ्रिक्वेंसी डिवीजन मल्टीपल एक्सेस वेयर द होल फ्रिक्वेंसी इज डिवाइडेड इनटू मल्टीपल बैंड्स. And between two frequencies, there is a gap or there is a space which is nothing but the gap between two frequencies. Okay, and it is situated and it is conducted because there should not be an interference between the two frequencies. दोनों के बीच में interference ना हो, collision ना हो और problems ना हो. उसके लिए छोटा सा gap रखते हैं और उस gap को हम लोग बोलते हैं guard band. ठीक है, तो वेरी सिंपल वाइवा क्वेश्चन. ठीक है, और ये हो गया आपका FDMA के. मैं थोड़ा सा आपको पहले गो थ्रू करवा रहा हूं, उसके बाद में हम लोग जाएंगे अपने थ्योरी के हिसाब से. एंड वी हैव लास्ट दैट इज फोर डिवीजन मल्टीपल एक्सेस. फोर डिवीजन मल्टीपल एक्सेस इज वेरी सिक्योर. ओके, इट इज वेरी सिक्योर एंड इट वाज अर्लियर यूज्ड इन द मिलिट्री एप्लीकेशन. ठीक है, तो मिलिट्री एप्लीकेशन में इसको यूज करते थे, वेयर जब भी कॉमन मीडियम में आपका डेटा जाना है तो इट इज सेंड इन द फॉर्म ऑफ कोड. ठीक है, जब भी डेटा फॉर एग्जांपल सेंडर 1, सेंडर 2, सेंडर 3, सेंडर 4, सेंडर 5, दे ऑल आर यूजिंग द सेम मीडियम. सेंडर 1, सेंडर 2, सेंडर 3, सेंडर 4, फॉर एग्जांपल 4 सेंडर और 4 स्टेशन आर ट्राइंग टू शेयर द सेम मीडियम. ठीक है, तो क्या करेंगे, चारों क्या करेंगे, अपना अपना डेटा को मर्ज करेंगे, उसका रिजल्टेंट बनाएंगे और उसका एक कोड बनाएंगे. ठीक है, और उस कोड को फिर उस स्टेशन में उस मीडियम के अंदर ट्रैवल करवाएंगे. जब उस मीडियम के अंदर ट्रैवल करवाएंगे तो उससे ये होगा कि नो वन कैन अंडरस्टैंड व्हाट इज एक्चुअली यू नो ट्रांसमिटिंग. ठीक है, क्या ट्रांसमिट हो रहा है, नो वन कैन अंडरस्टैंड. ओके, व्हेन इट विल बी रिसीव बाय द रिसीवर, दे कैन इजीली विद द हेल्प ऑफ सम टेक्निक्स, दे कैन इजीली रिकवर द डेटा. जो भी रिकवर करना है उसमें डेटा रिकवर हो जाएगा. ठीक है, आई विल लेट यू नो एक्सप्लेन, पूरा मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा. टाइम इतनी फटाफट जाता है कि एक एक चीज को एक्सप्लेन करने अगर बैठेंगे तो वी कांट इवन एक्सप्लेन द कंप्लीट, जितना भी उसके पॉइंट्स है सारे एक्सप्लेन भी नहीं कर पाते. ठीक है, बट स्टिल जितना हो पाएंगे विल ट्राई टू कवर इट. ठीक है, सो ये चार थे आपके. फर्स्ट वाज स्पेस डिवीजन मल्टीपल एक्सेस, सेकंड था आपका
FDMA that is frequency division multiple access, then उसके बाद में TDMA that is time division multiple access, then last में CDMA code division multiple access. यहाँ पर आपका space division होता है, space को divide करते हैं, frequency के अंदर frequency को divide करते हैं, time के अंदर time को divide करते हैं, और code में आपके multiple station के जो signals होते हैं, उन सारे signal का resultant निकाल के उस code को हम लोग transmit करते हैं. Okay, so this is the brief idea about the multiplexing. Okay, first let me know whether you people are understanding or not, because aisa na ho ki main khali bas bolte jaao aur aap log samajh hi nahi rahe ho. Samajh mein aa raha hai ya nahi? Abhi hum log actual start karne wale hain. Ab tak to maine aapko just brief idea diya hoga sare multiplexing techniques ke bare mein. Are you sure you people are understanding? देखो चलते चलाते या लेक्चर्स के थ्रू ही आप जितना समझ सकते हैं, जितना गेन कर सकते हैं, जितना अंडरस्टैंड कर सकते हैं और जितना आप लोग कोप अप कर सकते हैं उतना आपके लिए एड ऑन है. ठीक है, आई नो दैट यू पीपल विल बी वर्किंग यू नो बिफोर द डे ऑफ एग्जामिनेशन विल बी वर्किंग कंटिन्यूअसली फॉर वन और टू डेज एंड यू विल बी अंडरस्टैंडिंग द थिंग, बट दैट विल बी टू मच हैक्टिव फॉर यू पीपल. सो यू विल अंडरस्टैंड राइट नाउ ओनली. अगर जितना कॉन्सेप्ट समझ में आता है उतना अगर समझ के अभी लेते हैं, सो दैट विल बी बेनिफिशियल फॉर यू पीपल. तो एड ऑन है हमारे लिए. तो इफ यू आर इन्वेस्टिंग 25 मिनट्स इन दिस पर्टिकुलर लेक्चर, देन दिस इज माय कॉन्सेप्ट दैट यू मस्ट अंडरस्टैंड समथिंग. कुछ ना कुछ तो समझ में आना चाहिए और कुछ ना कुछ गेन करना चाहिए. ठीक है, सो आई होप बाय कंसीडरिंग दैट यू पीपल आर अंडरस्टैंडिंग द कॉन्सेप्ट ऑफ मल्टीप्लेक्सिंग. Let us begin with the slide. Okay, थोड़ा सा slide के थ्रू भी चलते हैं, because we can get some important statement from those slides. जो समझे हम लोग ने यहाँ से समझे अभी, अभी थोड़ा slide को भी हम लोग देखते हैं. ठीक है. So यहाँ पर हम लोग ने example के थ्रू समझा. Okay. So we have a different multiplexing. Okay. For wireless communication, multiplexing can be carried out in four dimensions. As I told you that we are having different parameters. One is space, second is time, third is frequency, and fourth is code. Okay, so we have four parameters, we have four attributes from which we can carry out the multiplexing. Okay. So as I told you that the multiplexing can be carried out in four different dimensions. Space, where the space is divided into multiple spaces, subspaces. Time is divided into alag-alag time. As I told you, T1, T2, T3 and so on. Frequency is divided into multiple bands so that the different user will access different bands. And code, where multiple stations, code or data, 1, 2, 3, 4 जितने भी यूजर है उन सबका डेटा सब लोग साथ में सेंड कर रहे हैं, अलग अलग टाइम पे सेंड कर रहे हैं. सो दैट विल बी फॉर्म एज द रिजल्टेंट वन रिजल्टेंट कोड एंड दैट विल बी सेंड टू द रिसीवर. रिसीवर विल रिसीव इट एंड उसमें से उसको अगर निकालना है, फॉर एग्जांपल इसमें सेंडर वन ने कौन सा भेजा है, सो ही इट हैज अ टेक्निक, प्रॉपर टेक्निक फ्रॉम व्हिच ही और शी कैन कैरी आउट द डेटा फ्रॉम सेंडर वन ओनली. ओके, सो देयर इज सम टेक्निक, आई विल लेट यू नो अबाउट दिस. That is not required, but still, जब time मिलेगा तो मैं आपको बता दूँगा. So in this field, the task of multiplexing is to assign space, time, frequency, and code to each communication channel with a minimum interference and maximum medium utilization. So these we have to make sure that these two things must be achieved. हमको interference नहीं चाहिए, no or minimum interference. Okay? हम लोग no इसलिए नहीं बोलते हैं कि because you know every time everything is not possible. So we can say minimum interference means that नहीं के बराबर interference चाहिए. ठीक है, because we are doing all these arrangements for that purpose only. We have to avoid the interference, we have to reduce the interference, we have to remove the interference. Okay, so for that reason we are doing all this कार्यक्रम. Okay, so for this particular one we have to मतलब in order to minimize the interference we are doing this multiplexing. Okay, and we have to maximize the medium utilization. हमारा जो चैनल है, हमारा जो मीडियम है, उसका यूटिलाइजेशन हम लोग को क्या करना है, इंक्रीज करना है, सो दैट हमारे चैनल का मैक्सिमम यूज हो और विद मिनिमम इंटरफेरेंस के साथ. ठीक है, तो आई होप ये दो पैरामीटर, ये दो चीज आपको याद में रहना चाहिए एंड विद दिस फोर पैरामीटर्स. ठीक है,
The term communication channel here only refers to an association of sender and receiver channel. Okay, coming to the first one. Here the diagrams are different, but जो diagram मैंने वहाँ बताया हूँ, वो भी आप use कर सकते हैं, ये भी use करो, कोई issue नहीं. These are the diagrams which I have taken out from the Josh and Shaler, जो मैंने आपको book बताया था last week, उसमें से निकाले, ठीक है? So first is the space division multiplexing. So much theory is over here, but simply मैं आप लोगों को बता दूँ, थोड़ा सा short के अंदर मैं आप लोगों को बता दे चलूँ. See, कहाँ पर गया? So see, what we have done, we have divided the space, okay, in this particular one, that is space division multiple access. Space division multiplexing, okay. So in space division multiplexing, आपके basic, मैंने क्या बोला था आपको, multiple access बोला हूँ क्या पहले? Sorry. वहाँ पर क्योंकि देखो आप लोग का सीडीएन में वगैरह भी कॉन्सेप्ट है ना, तो वहाँ पर वहाँ की चीजें यहाँ की चीजें वहाँ हो जाती है. तो अगर मैं वो बोला हूँ मैं गलती से, तो उसको इरेज कर लूँ. ये आपका स्पेस डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग, ठीक है? सो बेसिकली इन योर स्पेस डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग द टारगेट इज, वी आर गोइंग टू टारगेट द स्पेस, ओके, वेयर स्पेस इज डिवाइडेड इनटू डिफरेंट सब स्पेसेस, ओके. इन द एग्जांपल, फॉर एग्जांपल, चलो ये आपका मेरा दुनिया दिख नहीं रही, ओके. यू हैव अ कंप्लीट, you have an area, okay? Imagine you have this area, okay? Now this area has been divided into subspaces, okay? So ye ho gaya aapka S1, ye ho gaya aapka S2, aur ye ho gaya S3, theek hai? Jo aap log yahan par dekh rahe hain, ye ho gaya S1, ye ho gaya S2, and this is your S3, theek hai? So now we have divided the space into three different region, into the three different what we can say spaces, okay? And this particular area or this particular circle denote or indicating the range, okay, jisko hum log bolte hain transmission range, jo hum log range mein padhe na hum log, so that is nothing but the transmission range. So yahan tak jo iski hai wo transmission range hai. So basically ye hamara area hai, okay. And see graph mein hamare ye hamara frequency, ye hamara time, aur ye hamara code hai, theek hai? To alag alag way ke andar isko hum log ne rakha hai, alag alag channel, okay. और जो हमारा चैनल है, अब देखो, अब यहाँ पर हम लोग चैनल को आते हैं, तो चैनल को मैं अलग से यहाँ ड्रॉ करता हूँ, थोड़ा सा इंक्लाइन होगा, ये हमारा चैनल है. तो व्हाट हमने क्या किया है, तो चैनल को अलग अलग हम लोग ने इसमें डिवाइड किया है, अलग अलग किसको हम लोग बोल सकते पार्ट में डिवाइड कर लिया, ठीक है? सो ईच एंड एवरी चैनल को हम लोगों ने एक स्पेस प्रोवाइड किया है, ठीक है? तो देखो सी हाउ द सेपरेशन ऑफ द डिफरेंट चैनल इज अचीव. The channel K1 to K3 can be mapped onto the three different spaces 1, 2, 3. ठीक है? So imagine करो हमारे पास में हमारा पूरा जो region था, you can see this particular region. So the whole region has been divided into three sub spaces S1, S2 and S3. ठीक है? तो हमारे पास में तीन spaces आ गए. तो हमको अभी कितने channels required है? Only three channels are required because we have only three spaces. Okay? So we have initially thought that के first region will be allotted to first channel, second region will be allotted to second channel, and third space will be allotted to third channel. ठीक है? तो बाकी के जो channels हैं, अगर हमारे पास में और भी space आता है, या भी और भी space अगर होता, for example ये आपका जो है, अगर ये तीन के बजाय अगर चार में अगर होता, तो चौथा वाला channel भी हम लोग use कर सकते थे. चौथा वाला medium जो part है, उसको भी use करते थे. लेकिन हमको required नहीं, जब जरूरत नहीं है, तो फिर जाने दो ना उसको. So we have this S1, S2 and S3, okay? So we have this S1, S2 and S3. So ये तीनों को हम लोगों ने तीन चैनल डिवाइड किया. तो S1 को हम लोगों ने दे दिया K1 में, S1 मतलब के दोनों को मैप कर दिया, S2 को मैप किया हम लोगों ने K2 में, और S3 को मैप किया हम लोगों ने K3 में, ठीक है? यहाँ पर अभी हो गया आपका स्पेस डिवीजन. फॉर द रिमेनिंग चैनल दैट इज K4 to K6, ये आपके एन अलॉटेड है, ठीक है? इसको हम लोगों ने कहीं पे अलॉट नहीं किया. ये एक्चुअली मेरा मार्कर ना कर्सर मुझे दिख नहीं रहा, इसके लिए मुझे बहुत तकलीफ हो रही है. तो ये K4 से लेकर K6 सभी क्या है, अनअलॉटेड है, ठीक है? तो अभी हम लोगों ने अलॉट नहीं किया, तो अनयूज्ड है, ठीक है? द स्पेस बिटवीन द इंटरफेरेंस रेंज इज समटाइम्स कॉल्ड गार्ड स्पेसेस, ओके. सी आई वाज टॉकिंग अबाउट दिस ओनली. ये आपका गार्ड स्पेसेस, गार्ड स्पेस बोलो या गार्ड बैंड बोलो, ठीक है, वन इज द सेम थिंग. तो बिटवीन the space between the interference range is sometimes called as the guard, although the procedure clearly represent a waste of space.
यहाँ पर आप तुमने देखा होगा कहीं ना कहीं आपको स्पेस, देखो ये आपको स्पेस कहीं पर इंटरफेरेंस रेंज रहेंगी, यहाँ पर कहीं आपको इंटरफेरेंस रेंज दिखेंगी, यहाँ पर आपको इंटरफेरेंस रेंज, तो कहीं ना कहीं ओवरलैपिंग जो रहता है वहां पर आपको इंटरफेरेंस रेंज दिखेंगी। और एंड पॉजिटिव एंड ये जो इंटरफेरेंस रेंज होती है इसको हम लोग बोलते हैं गार्ड स्पेस या फिर गार्ड बैंड भी बोलते हैं। ओके, सो कॉन्सेप्ट इज वेरी सिंपल, आपको ज्यादा इसके अंदर कुछ सोचना नहीं है। सिंपल आपका जो चैनल था अलग अलग चैनल के पार्टिंग में डिवाइड किए, योर चैनल हैज बीन डिवाइडेड इनटू, मतलब आपका बेसिकली स्पेस ही डिवाइड हो गया ना यहाँ पर, स्पेस डिवाइड, और वो स्पेस को हम लोगों ने अलग से दिखाया S1 S2 S3 करके, तो डायग्राम में ज्यादा कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। ओके, द चैनल हैज बीन डिवाइडेड इनटू ऑन द बेसिस ऑफ स्पेस। ओके, सो यू हैव गॉट द फर्स्ट स्पेस, कॉल इट एज अ K1, यू हैव गॉट सेकंड स्पेस, कॉल इट एज अ K2, यू हैव गॉट थर्ड स्पेस, K3, K4, K5, K6. The complete channel has been divided into 6 spaces. K1, K2, मतलब उसको हम लोगों ने divide कर लिया। और उसके अंदर हम लोगों ने हर channel को एक space के लिए कर लिया। For example, जो मेरा area था, वो area के अंदर, for example, 4 spaces बने, ठीक है? तो जो 4 spaces है, उसमें मैं 4 channel को map कर दूंगा, ठीक है? तो इस तरीके से हम लोग इसकी multiplexing कर सकते हैं। और उसके जो बीच में जो area होता है, छोटा सा जो space होता है, इसको हम लोग बोलते हैं play। इसको हम लोग नॉर्मली अपनी लैंग्वेज में बोलते हैं प्ले, या फिर बोलते हैं गैप, या बोलते हैं थोड़ा सा ओवरलैपिंग स्पेस। दैट स्पेस, दैट गैप, दैट प्ले इज आल्सो कॉल्ड एज गार्ड बैंड और गार्ड स्पेस। ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट दी स्पेस डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग। कमिंग टू द नेक्स्ट वन, आई होप ये आपको क्लियर है स्पेस डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग। अकॉर्डिंग टू टाइम वी कैन कंप्लीट वन मोर, उसके बाद का लेक्चर हम लोग को देना ही पड़ेगा इसके लिए। Coming to the next one, that is frequency division multiplexing. Okay, and remember after completion of this particular chapter, because after the FDA, FDM, और उसके बाद में TDM, and then बाद में CDM. After completion of CDM, we'll have a short quiz. Okay, tomorrow we have lecture. I think कब lecture? हमारा afternoon में lecture है. So in afternoon lecture, after completion of this particular topic, we'll have a short quiz. Okay, so based on the topic what we have covered in the first chapter, so ek chota sa quiz rahega, so you will be enjoying that particular quiz. So us quiz ke andar hum log panch questions rakhunga main, so just go through what we have done and I'll be sharing this particular slide or notes jo bhi mere paas mein hai wo aapse main share kar dunga. You can just go through once and you can answer those questions. Set very simple. Okay, so we were talking about the frequency division multiplexing, okay, where the frequency has been divided into different bands. Okay, as I told you, see ab yahan par maine kya kiya hu, see you can simply see that the frequency wala arrow has been divided into, so thoda sa main 3D mein batane ki koshish ki hai, so that you will understand the concept. The frequency part has been divided into number of band. Okay, so this is my this is frequency 1, this is frequency 2, this is F3, this is F4, this is F5, and this is F6. Okay, so my frequency has been divided into total 6 frequencies. Okay, ab mera user 1 hai, theek hai, to user 1 aaya, to user 1 ko maine kya kiya, to user 1 ko maine frequency 1 allot kar diya, theek hai. अब वो अपना जो भी कम्युनिकेशन करना चाह रहा है, जो भी अपना सेंडिंग करना चाह रहा है, सो दैट ही इज डूइंग, ओके, जिससे दूसरे को किसी को नुकसान नहीं। यूजर 2 इज कमिंग, तो यूजर 2 को मैंने फ्रीक्वेंसी 2 अलॉट कर दिया। तो जब फ्रीक्वेंसी 2 अलग है, आपको पता है आपके जो रेडियो चैनल्स होते हैं वो उसमें आप अगर एग्जैक्टली 93.5, तो अगर 93.5 में अगर आप रखेंगे तो ही आपके आपको एग्जैक्ट क्लियर साउंड आपको समझ में आएगा, ठीक है। अगर आप 93.6 या 7 पे अगर जाते हैं तो आपका जो है ना चैनल, आपका जो बैंड है वो क्या करना शुरू करेगा, ओवरलैपिंग करना शुरू करेगा किसी और चैनल से, और जब ओवरलैपिंग करेगा तो हमको फिर नॉइज आने लगेगी, ठीक है, नॉइज आने लगेगी और प्रॉब्लम्स आने लगेगी, ठीक है। द सेम थिंग हैपेंस ओवर हियर आल्सो, ठीक है। तो जब दो फ्रिक्वेंसीज के बीच में अगर आप जाओगे तो वहां पर, अच्छा यहाँ पर भी गार्ड बैंड होता है, ठीक है, तो ये ओवरलैपिंग ना हो, इंटरफेरेंस ना हो, इसके लिए यहाँ पे थोड़ा सा गैप रखा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर के, यहाँ के स्पेस को भी हम लोग बोलते हैं गार्ड बैंड। सी आई कैन शो विद द हेल्प ऑफ, देखो ये जो बीच में जो स्पेस है, ये स्पेस को हम लोग बोल सकते हैं
गार्ड बैंड या फिर गार्ड स्पेस, ठीक है। यहाँ पर एक्सप्लेनेशन में है आगे, सो इफ व्हेन यूजर थ्री विल कम, यूजर थ्री वांट्स टू डू सम ट्रांसमिशन और समथिंग एल्स, देन वी कैन असाइन द फ्रीक्वेंसी, थर्ड फ्रीक्वेंसी हम लोग ने असाइन किए विच इज डिफरेंट वन, ओके। देन के थ्री एंड मतलब आपका जो यूजर थर्ड है, आपके फ्रीक्वेंसी थर्ड की मदद से जो भी ट्रांसमिशन को करना है वो कर सकते हैं, ठीक है। सो इन दिस वे, अच्छा आपके पास में खाली तीन यूजर है, बाकी के तीन फ्रीक्वेंसीज आपकी अनयूज्ड है, ठीक है। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक आपका क्या हुआ, ये अनयूज्ड है। अगर कोई यूजर आता है सो वी कैन अलॉट हिम, अदरवाइज दीज आर अनयूज्ड, ओके। सो दिस इज ऑल अबाउट योर फ्रीक्वेंसी डिविजन मल्टीप्लेक्सिंग, वेयर द फ्रीक्वेंसी इज बीन डिवाइडेड इनटू डिफरेंट बैंड्स, ओके। And these on in these bands, user can send their data or can receive this their data. Okay, so थोड़ा सा FDM के बारे में है, जो मैंने बोला हूँ वही इसके अंदर है। बस यहाँ पर खाली एक बार आप ये भी देख सकते हैं, again guard spaces are needed to avoid frequency band overlapping. ठीक है, also called adjacent cell adjacent channel interference. So we're in the same thing. हाँ, बाकी जो मैंने बोला हूँ तो वही है, इसमें और कुछ ज्यादा नहीं, ठीक है। सो चलो वी कैन कंक्लूड नाउ बिकॉज टाइम इज अप नाउ, एंड व्हाट वी हैव डन, वी हैव सीन द बेसिक ऑफ मल्टीप्लेक्सिंग, व्हाट इज मल्टीप्लेक्सिंग, व्हाट इज द नीड ऑफ मल्टीप्लेक्सिंग, एंड व्हाई इट इज यूज्ड विद द हेल्प ऑफ एन एग्जांपल, आफ्टर दैट कैटेगराइजेशन विद द डिफरेंट टाइप्स ऑफ मल्टीप्लेक्सिंग, स्टार्ट फ्रॉम SDMA दैट इज स्पेस डिविजन मल्टीपल मल्टीप्लेक्सिंग, then time division multiplexing, मतलब space, frequency, time and code division multiplexing. So out of the remaining two will be doing tomorrow. Okay, so till here we stop now. Anyone has any doubt, please let me know. जान